सूर्य मुद्रा का अभ्यास करते हैं, जो हमारे शरीर के अंदर बनती हुई कफ है उसको खत्म करती है। और जब हम जल मुद्रा लगा लेते हैं इसके साथ, फिर वो दोनों मिलकर एक भाप उत्पन्न करते हैं, जिससे हमारे गले को आराम मिलता है। हमारे फेफड़े के अंदर जो जमा हुई कफ होती है, बलगम होती है, वो पिघलनी शुरू होती है, खत्म होनी शुरू हो जाती है, जिससे जो गले के अंदर खराश पैदा होती है ना, तो वो जिसे हम सूखी खांसी कहते हैं, वो खत्म हो जाती है।